अरे ना वो मुकेश वो उधर गए। क्या दिक्कत है आप लोगों को निकलने में? पहले बैठ जाए, कभी भी गिर जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। बिल्कुल दिल्ली वासियों को कोई पैनिक की जरूरत नहीं है। स्थिति बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल हमारे नियंत्रण में है, क्योंकि 6 महीने से हमारे मुख्यमंत्री जी, हमारे सारे मंत्रीगण, सारे अधिकारी, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट, आईएफसी, जल बोर्ड, सभी ने बहुत अच्छा काम किया है। नालों की सफाई करी है, यमुना में चैनल नए बनाए हैं, वहाँ पे होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ी है, तो बिल्कुल कोई घबराने की बात नहीं है।